سبحان الله سبحان الله فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام سبحان الله ما شاء الله فبأي آلاء ربكما تكذبان آمنت بالله صدق الله العظيم جزاك الله خير ما شاء الله ناظرین یہ تھے حضرت علامہ عبد القدوس صاحب جو کہ نوشہرہ برکہ سے تشریف لائے ہیں تلاوت قرآن مجید کر کے ہمارے دلوں کو منور کیا اللہ ہمیں قرآن سننے اور پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے آمین اور سن پڑھ کر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے ناظرین آج کے جو ہمارے مہمان ثنا خان تشریف لائے تھے وہ کیونکہ علماء کرام ہمارے ساتھ آج زیادہ ہیں تو انہیں انشاءاللہ تعالی نیکسٹ ہم نے شامل کر لیا ہے انشاءاللہ تعالی آج کی نعت رسول مقبول میں پڑھوں گا آپ سماعت فرمائیں یہ محبت ہے میرے ان بھائیوں کی جو تشریف لائے ہیں انہوں نے کہا کہ شاہ صاحب نعت ہم نے آپ سے سننی ہے تو میں نعت رسول مقبول پڑھوں گا آپ ابا بھی سماعت فرمائیے یا نبی یا نبی نظر کرم فرمانا یا نبی نظر کرم فرمانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا زہرا پاک کے صدقے ہم کو زہرا پاک کے صدقے ہم کو طیبہ پھر بلانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا اور سج گئی ہے میلاد کی محفل کیا ہے خوب نظارہ کیف و مستی میں ڈوبا ہے دیکھو عالم سارا ڈھونڈ رہی ہے ڈھونڈ رہی ہے آپ کی رحمت بخشش کا بہانہ اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا پر بے سایہ ہے پھر بھی دو جگ پر ہے آپ کا سایہ عرش معلا بنا محلہ دید کو رب نے بلایا حشر تلک نہ ہوگا کسی کا ایسا آیا نہ جانا اے حسنین کے نانا اے حسنین کے نانا اور نسبت کا فیضان تو دیکھو خادم غوث جلی ہوں کرتا ہے مجھ پر ناز زمانہ میں اوصاف علی ہوں آپ کی آل کے در کا سگ ہوں
और साइल पुराना ए हसनैन के नाना ए हसनैन के नाना ए हसनैन के नाना ए हसनैन के नाना। नाज़रीन, आज का मौजू हमारा मौलाए कायनात का जो शहादत का दिन है, मौला की फजाइल बयान करने हैं मौला अली रज़ियल्लाहु तआला अन्हु के। तो मैं चाहूँगा कि तीन अशार मौला की बारगाह में भी पेश कर लूँ। वो कलाम जो आज मैंने एक इंडिया के टीवी चैनल पे भी पढ़ा तो बड़ी पज़ीराई मिली, वो कलाम पढ़ूँगा, आप भी समाअत फरमाएं। अली बरगा जमाने ते कोई पीर विखा मैनू, अली वर्गा जमाने दे कोई पीर विखा मैनू, अली बाज मोहम्मद दा कोई वीर विखा मैनू, अली वर्गा जमाने दे कोई पीर विखा मैनू, उच्ची जात अली दिए कायनात अली दिए, उच्ची जात अली दिए कायनात अली दिए, अली जितनी किसे जमाने दे कोई पीर मैनू। और बड़ा ही प्यारा शेर अलामा साहब समाप्त फरमाए के काबे विच आमने है मस्जिद विच जावने है। वाह वाह, क्या बात है, क्या बात। काबे विच आमने है मस्जिद विच जावन है, काबे विच आवन है मस्जिद विच जावन है, अली जितनी किसे दीवी तो गिर विखा मैनू, अली वर्गा जमाने ते कोई पीर विखा मैनू, उंदा हाथ यदुल्लाए चेहरा वजहुल्लाए, उंदा हाथ यदुल्लाए चेहरा वजहुल्लाए, उंदा हाथ यदुल्लाए चेहरा वजहुल्लाए, उंदी सूरत जई कोई तस्वीर विखा मैनू, अली वर्गा जमाने ते कोई पीर विखा मैनू। ये थी जनाब मौलाए कायनात की मनकबत, अल्लाह करीम कबूल मंजूर फरमाए और मौला के सदके तमाम परेशान हालों की परेशानियाँ दूर फरमाए, जो मुश्किलात में गिरे हैं अल्लाह पाक उनकी मुश्किलें दूर फरमाए। मैं अपने आज के जो मजहबी स्कॉलर हैं हज़रत अलामा अरशाद अहमद मुस्तफ़ाई साहब से गुजारिश करूँगा कि मौला अली के ख़ानदानी पस मंज़र के बारे में हमें बयान फरमाए। नहमदुहू व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। हम्दुस्सलात के बाद मैं मशकूर हूँ जनाब सैयद मुदस्सर शाह साहिब काज़मी का और पूरी आन न्यूज़ टीम का, जिन्होंने हमें एक मरतबा फिर अपने प्लेटफॉर्म पे शहादत मौला अली रज़ी अल्लाहु अन्हु के मौका पे हमें हाज़री का मौका बख्शा। अल्लाह आपको जज़ा जज़ील अता फ़रमाए। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है, इन्नल्लाह इस्तफा कनानत मिन बुल्दि इस्माईल वस्तफा मिन बनी कनानत कुरैशन वस्तफा मिन कुरैशन बनी हाशिमिन वस्तफानी मिन बनी हाशिमिन औ कमा काल
صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم. آقا کریم ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ نے اولاد اسماعیل میں سے بنو کنانہ کو چنا اور بنو کنانہ میں سے اللہ نے قریش کو چنا اور قریش میں سے اللہ نے بنو ہاشم کو چنا سبحان اللہ اور بنو ہاشم سے چن کے اللہ نے مجھے اپنا محبوب بنایا سبحان اللہ سبحان اللہ. اللہ تعالیٰ نے کائنات کے دو حصے کیے, ایک اعلیٰ اور دوسرا ادنا. واہ واہ. پھر اعلیٰ طبقے کے اللہ نے قبائل بنائے, پھر ان میں سے ایک بہترین قبیلہ چنا اور پھر بہترین قبیلے میں سے ایک بہترین شاخ چنی اور بہترین شاخ میں سے ایک بہترین گھر چن کے اللہ تعالیٰ نے اپنے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بہترین والدین عطا فرمائے. سبحان اللہ. بے شک آقا کریم کا خاندان پوری کائنات میں سے بہترین خاندان ہے. ویسے تو چار خلفاء راشدین کا شجرہ نسب کچھ واسطوں کے بعد رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جا ملتا ہے, جیسا کہ حضرت ابو بکر صدیق کا شجرہ نسب اس طرح ہے, ابو بکر بن ابی قحافہ بن عامر بن عمر بن کعب بن سعد بن تمیم بن مرہ. مرہ پہ جا کے ساتویں پشت میں حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کا شجرہ نسب حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے جا ملتا ہے. سبحان اللہ. اور پھر جناب حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کا شجرہ نسب اس طرح ہے, عمر بن خطاب, خطاب بن عبدالعزہ, عبدالعزہ بن رضا, رضا بن قرط, قرط بن رضا, رضا بن عدی, عدی بن کعب. کعب پہ جا کے ساتویں پشت میں حضرت عمر کا شجرہ نسب بھی سبحان اللہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جا ملتا ہے. تیسرے خلیفہ ہیں حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ, آپ کا شجرہ نسب اس طرح ہے, عثمان بن عفان, عفان بن ابو العاص, ابو العاص بن امیہ, امیہ بن عبد شمس, عبد شمس بن عبد مناف. پانچویں پشت میں پہنچ کے جناب عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ کا شجرہ نسب حضور سرور کائنات صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے جا ملتا سبحان اللہ. اور عثمان غنی کی نانی محترمہ حضرت ام حکیم البیضہ حضور کی سگی پھوپھی تھی, اور مزے کی بات یہ ہے کہ حضور کے والد گرامی جناب عبداللہ اور عثمان غنی کی نانی جان یہ سگے بہن بھائی تھے اور جڑواں پیدا ہوئے تھے. یہ تین خلفاء کو حضور سے قرابت ہے خاندانی. اور چوتھے خلیفہ حضرت مولا علی شیر خدا ہیں, آپ کو اتنی دور کی مناسبت نہیں, صرف ایک پشت کے بعد والد کے بعد آپ کا شجرہ نسب اس خاندان سے جا ملتا ہے جو خاندان خاندان رسول ہے سبحان اللہ. اور آپ کو اس سے بھی بڑی سعادت یہ ملی کہ اللہ جل مجدہ نے جس طرح حضور نے ارشاد فرمایا نے کہ باقی نبیوں کا سلسلہ اولاد ان کے بیٹوں سے چلا, میری اولاد کا سلسلہ میری بیٹی فاطمہ سے آگے چلے. سبحان اللہ. اللہ تعالیٰ نے مولا کائنات حضرت علی کرم اللہ وجہ الکریم کو یہ اللہ نے ایک بے مثال اور لاسانی اعزاز عطا کیا ہے کہ مولا کائنات حضرت علی قیامت تک آنے والے سادات کے آپ والد گرامی ہیں. بے شک یہ ایک آپ کو جو نسبت اللہ نے عطا فرمائی ہے اس میں اور کوئی شریک نہیں, پوری کائنات کے اندر یہ اعزاز صرف آپ کو حاصل ہے. ماشاءاللہ. ناظرین یہ احوال بیان کر رہے تھے, میں اپنا علامہ صاحب سے ایک سوال اور کروں گا کہ علامہ صاحب مولا کائنات کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے جو بیان فرمایا کہ علی حق معیار, حق کا معیار قرار دیا, اس کے بارے میں آپ کو تھوڑا سا. مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضور نے ارشاد فرمایا تھا کہ علی تیری مثال حضرت عیسیٰ کی مانند ہے. جس طرح حضرت عیسیٰ کی وجہ سے دو گروہ ہلاک ہوئے تھے, ایک ان سے بے جا محبت کرنے کی وجہ سے اور دوسرا ان سے بغض رکھنے کی وجہ سے. بے شک حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قول نہج البلاغہ کے اندر موجود ہے, آپ ارشاد فرماتے ہیں سیاح لکفیہ محب صنفان, محب مفرط یذہب بہ الحب الی غیر الحق, ومبغض مفرط یذہب بہ البغض الی غیر الحق, وخیر النمت
के खैरुन नमत अल औसत ला वैया कुमल फुरकाता फैन न शादा मिन नासे लिशैतान कमा न शादा मिन गना में लिजेब। वलाली फरमाते हैं कि मेरी वजह से दो गुरु हम करीब हलाक होंगे, एक वो होगा जो मेरे साथ बहुत ज्यादा बेजा मोहब्बत करेगा, वो मोहब्बत में गुलूव करके वो सिराते मुस्तकीम से उतर जाएगा। दूसरे वो जो मेरे साथ बूझ रखेंगे। व खैरु नासिफी या हाल नमतुल औसत, फरमाए मेरे बारे में बेहतरीन लोग वो होंगे कि जो दरमियाने होंगे, ना इफरात वाले ना तफरीत वाले, ना से बढ़ाएंगे ना मुझे घटाएंगे, वो दरमियाने होंगे। और आगे फरमाए फ़ाइन यदल्लाह अलल जमा, वो सबसे बड़ी जमात होगी और अल्लाह का हाथ उन्हीं लोगों पे होगा। सुभान अल्लाह। फरमाए याकुम अल फुरकाता, और जुदा होने से बचो, उन लोगों से बिछड़ने से बचो, वो दरमियाने हैं, हक वाले हैं, सबसे बड़ा गुरु और सबसे बड़ा तबका वो होगा, उनको ना छोड़ना। फरमाया कि जो उनसे जुदा होगा उसका हाल वो होगा कि जो बकरी रेवड़ से बिछड़ जाती है तो जिस तरह भेड़िया उसको चबा जाता है, उसी तरह इस जमात से बिछड़ने वालों को शैतान चबा जाएगा। तो मौला कायनात ने ये ऐलान फरमाया है कि जो दरमियाने होंगे इफरात व तफरीत से पाक मुतवस्ता तबका, जिस तरह के हज़रत मुजद्दद अलफसानी इरशाद फरमाते हैं कि कौन लोग कहते हैं कि अहले सुन्नत व जमात को अहले बैत से मोहब्बत नहीं। मुजद्दद पाक मकतूबा शरीफ में फरमाते हैं कि हमारे नज़दीक ईमान की जान हुब्बे अहले बैत है। सुभान अल्लाह। हमारे नज़दीक ईमान के खात्मे की सलामती मोहब्बत अहले बैत पर मौकूफ़ है। और आप फरमाते हैं नादानिस्तान के दरमियान इफरात व तफरीक हदेस्त मरकज हकस्त व मौत ने सिदक, आप फरमाते हैं कि वो जो दरमियानी राह है जो हक का मरकज है, सच्चाई का वो गहवारा है, वो दरमियानी राह है। नसीब अहल सुन्नत गश्तास्त जो अल्लाह ताला ने अहल सुन्ना को अता फरमाई है। तो हमारे नज़दीक हजरत मौला अली शेर खुदा हक की अलामत है, हक का मेयार है। सहाबा किराम फरमाते हैं जब भी हमने किसी मुनाफो को परखना होता तो हम उसको देख लेते, अगर वो हजरत अली से मोहब्बत करते तो हम समझ जाते कि वो मोमिन है, अगर हजरत अली से बूझ रखता तो हम समझ जाते कि वो मुनाफिक है। हजरत अली की मोहब्बत जुज़्वे ईमान भी है और ईमान का मियार भी है। सुभान अल्लाह। माशाल्लाह नाज़रीन, माशाल्लाह अल्लामा साहब ने बहुत ही प्यारा बयान फरमाया। मैं इसी का सिलसिला आगे चलाते हुए हजरत अल्लामा अब्दुल कुद्दूस साहब से गुजारिश करूंगा कि मौला अली के फजाइल बयान फरमाए। जनाब हजरत अल्लामा हाफिज अब्दुल कुद्दूस साहब। आऊज़ बिल्लाह मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। إن الذين يؤذون الله ورسوله لعنهم الله في الدنيا والآخرة وأعد لهم عذابا مهينا صدق الله العظيم। सबसे पहले मैं शुक्रिया अदा करता हूँ जनाब सैयद मुदस्सर अली शाह साहब काज़मी, आपने इस रमज़ानुल मुबारक में दूसरी मरतबा हमें खिदमत का मौका दिया। आपने हुक्म फरमाया, बंदा नचीज़ आपकी खिदमत में हाजिर है। और आओ न्यूज़ की पूरी टीम, मैं आपको दिल की गहराइयों से आपका शुक्रिया अदा करता हूं कि आपने जिस मोहब्बत से इस प्रोग्राम में बुलाया, अल्लाह ताला आपकी इस मोहब्बत को अपनी बारगाह में सलामत फरमाए। आज का मौजू हज़रत मौला कायनात हज़रत मौला अली करम अल्लाह वजहुल करीम की शान और फ़ज़ाइल व मनाकिब। हज़रत मौला अली करम अल्लाह वजहुल करीम के फ़ज़ाइल व मनाकब के इतबार से जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपने इरशादात बयान फरमाए, कमा हक हो बंदा जो है वो बयान नहीं कर सकता, लेकिन चंद एक मारूज़ात आप अहबाब की खिदमत में मैं अर्ज़ कर देता हूँ। हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा आप इस रवायत को बयान फरमाती हैं, अलमोजमुल कबीर में ये रवायत मनकूल है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम ने फरमाया, मन अहब्बा अलीयन फ़कद अहब्बनी व मन अहब्बनी फ़कद अहब्बल्लाह। फरमाया कि जिसने अली से मोहब्बत की फ़कद अहब्बनी, गोया कि उसने मैं मोहम्मद मुस्तफ़ा से मोहब्बत की। व मन अहब्बनी फ़कद अहब्बल्लाह, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जिसने मैं मोहम्मद से मोहब्बत की फ़कद अहब्बल्लाह, तहकीक उसने अल्लाह से मोहब्बत की। फरमाया वमन अब गज़ा अलीयन
इसके बरअक्स वमन अब गाजा अलीयन, जिसने अली से बुग़्ज़ रखा, जिसने अली से दुश्मनी की, फरमाया फ़कद अब गाजानी, उसने मैं मोहम्मद से बगावत की, उसने मैं मोहम्मद से दुश्मनी की। फरमाया फ़कद अब गाजानी, फ़कद अब गाजल्ला, और जिसने मैं मोहम्मद से बुग़्ज़ रखा, गोया कि उसने अल्लाह से बुग़्ज़ रखा। सादे अल्फाज में इस तरह कह लें कि अली की मोहब्बत रसूलुल्लाह की मोहब्बत है और रसूलुल्लाह की मोहब्बत खुदा की मोहब्बत है। अली से दुश्मनी रसूलुल्लाह से दुश्मनी है और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दुश्मनी दर हकीकत खुदा से दुश्मनी है। तो जो खुदा से दुश्मनी कर ले, जो रसूलुल्लाह से दुश्मनी करे, तो उसके मुतल्लिक कुरान करीम के अंदर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने सूरतुल अहज़ाब 22वां सिपारा अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया इन्नल्लज़ीना युज़ूनल्लाहा व रसूलहु लअनहुमुल्लाहु फिद्दुनिया वल आखिरा वअअद्दा लहुम अज़ाबम मुहीना। फरमाया जिसने अल्लाह को अज़ियत दी, जिसने रसूलुल्लाह को अज़ियत दी, लअनहुमुल्लाहु फिद्दुनिया वल आखिरा, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया दुनिया और आखिरत में उसके लिए लानत तैयार कर दी गया, दुनिया और आखिरत में उस पर लानत कर दी गई है। वअअद्दा लहुम अज़ाबम मुहीना, और उसके लिए रुस्वा कर देने वाला अजाब तैयार कर दिया गया है। तो ग्रामी कदर हज़रात, हज़रत मौला अली करमल्लाहु वजहहुल करीम की ये शान है कि जिसकी मोहब्बत को अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपनी मोहब्बत करार दे दिया। तो ग्रामी कदर हज़रात, हज़रत उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से ये रवायत मनकूल है। इमाम तिरमिज़ी ने इस रवायत को नकल फरमाया और ये हदीस नंबर 1651 ये हदीस पाक है। कान रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यकूलु ला युहिब्बु अलियन मुनाफिकुन वला युबगिदुहु मुमिनुन। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अली से मुनाफिक जो है वो मोहब्बत नहीं करता, नहीं कर सकता, बेशक अली से मोहब्बत जो है मुनाफिक नहीं कर सकता, और वला युबगिदुहु मुमिनुन, और जो मोमिन है वो अली से बुग़्ज़ नहीं कर सकता। पता चला जिसके दिल में अली की मोहब्बत है वो पक्का ईमान वाला है, जिसके दिल में अली का बुग़्ज़ है वो बेईमान है, वो ईमान वाला नहीं। ग्रामी कदर हज़रात, इसी लिहाज से और भी बेशुमार अहादीस मुबारक जो हज़रत मौला अली करमल्ला वजहहुल करीम के फ़ज़ाइल के मुतल्लिक बयान की गई हैं। तो दारे कुतनी की ये एक मिनट के अंदर दारे कुतनी ने अल अफराद में हज़रत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास से ये रिवायत किया है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अली गुनाहों के मुआफ़ करने का दरवाज़ा है। अली गुनाहों के मुआफ करने का दरवाजा है, जो इस दरवाजे में दाखिल हो गया वो मोमन है, जो इस दरवाजे से निकल गया वो काफिर है। यानी कि हजरत मौला अली की मोहब्बत कुल्ले ईमान है, बेशक हजरत अली की मोहब्बत, वाह सुभानअल्लाह सुभानअल्लाह, हजरत अली से मोहब्बत करना ये ईमान की अलामत है। इसलिए ये पैगाम ऑन न्यूज़ के जरिए मैं अपने नाज़रीन सामईन की पेश खिदमत कर रहा हूँ कि अहले बैत अतहार से मोहब्बत जो है वो तमाम इबादात का वो जो मजमूआ है, ये तमाम इबादात का मजमूआ अहले बैत अतहार की मोहब्बत है। अपने आप को और अपने बच्चों को, अपने दोस्त अहबाब को अहले बैत अतहार की मोहब्बत सिखाएं। अल्लाह रब्बुल आलमीन की बार के बारगाह में दुआ है कि अल्लाह ताला हाजिरी कबूल फरमाए, आमीन। माशाल्लाह, अलामा साहब ने बड़ा ही मुख्तसर सा बयान फरमाया है। मौला अली की बारगाह में ये जिंदगी ख़त्म हो जाती हैं, उनके फजाइल बयान नहीं कर सकता इंसान। मैं अलामा साहब का शुक्रिया अदा करता हूँ। नाज़रीन, आइए एक सवाल और शामिल करते हैं। मैं अपने दूसरे मेहमान हज़रत अलामा मोहम्मद आसम रज़ा सुल्तानी साहब, जो कि गुजरांवाला की सरजमीन से तशरीफ़ लाए हैं, उनसे मैं कहूँगा कि आप मौला अली के अदल इंसाफ का कोई वाक़िया बयान करें ताकि हमें उनके अदल इंसाफ के बारे में मालूमात हो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलातु वस्सलाम अलैका या सैयदी या रसूलल्लाह वाला आलिका व सहाबिका या सैयदी या नबी अल्लाह। हमदो सलात के बाद मुअज़्ज़ज़ सामईन नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। मैं सबसे पहले आले नबी औलाद अली किबला शाह साहेब और आपकी पूरी टीम ऑन न्यूज़, जिन्होंने मुझे ये प्रोग्राम में शिरकत का मौका अता फरमाया, आपका शुक्रिया अदा करता हूँ। अल्लाह आपको सलामत, अल्लाह ताला आपको और आपकी पूरी टीम को जज़ाए खैर अता फरमाए। मैं मौला अली की क्या शान बयान कर सकता हूँ, जिनके बारे में मेरे रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम
आपने इरशाद फरमाया मन कुन तुम मौला फरमाया जिसका मैं मौला हूँ उसका अली मौला है, जिसका मैं आका हूँ उसका अली आका है। मंजर फिजाए दहर में सारा अली का है, जिस समत देखता हूँ नजारा अली का है। वाह वाह। तो हजरत अली की बड़ी शान है। अपने सवाल की तरफ आता हूँ जो आपने पूछा है। हजरत अली मुर्तजा शेर खुदा, आपने सारी जिंदगी आप अदलो इंसाफ का पैकर बन के रहे हैं। बेशक। आप एक मर्तबा एक जंग में जा रहे थे कि रास्ते के अंदर इत्तफाक से आपकी जिरा गुम हो जाती है। जब आपकी जिरा गुम हो गई, आप जंग से वापस कूफा आए, तो आपने वही अपनी जिरा को एक यहूदी के पास देखा। तो आपने फरमाया कि ये जिरा मेरी है, लिहाजा मुझे वापस कर दो। तो उसने कहा ये आपकी नहीं है, हालांकि वो जानता था कि ये मौला अली की जिरा है। तो कहने लगा ये मेरी नहीं है, ये तुम्हारी नहीं है, मेरी है। तो बिल आखिर क्या हुआ कि हजरत अली मुर्तजा ने कहा कि अब फैसला काजी की अदालत में ले जाते हैं, जो काजी साहब फैसला करेंगे उसी पे हम आमीन कहेंगे। अब वो यहूदी को लेकर मौला अली काजी की अदालत में आते हैं। अब यहाँ पे रुक के शाह साहब एक बात करना चाहता हूँ कि देखें, वक्त का अमीरुल मोमिनीन है और वक्त के हाकिम हैं, और जो है वो अपना फैसला लेकर काजी की अदालत में जा रहे हैं। हम देखें छोटी छोटी बात पे जब हमारे अपने मामलात होते हैं तो हम जो है वो सोचते हैं कि अब दीन के अंदर कोई रास्ता निकाला जाए, लेकिन होता क्या है कि जब यही मामला किसी की जात पे आता है तो हम फौरी जो है वो अटैक करने पे आ जाते हैं। ये आपकी बहुत बड़ी बात है। जब हमारे पे आता है उस वक्त हम कहते हैं कि नहीं हमारी कोई गलती हो गई है, हालांकि दूसरे की हम गलती मानते नहीं। तो दूसरों पे उछालना कीचड़ ये हम जो बड़ा अहम समझते हैं, लेकिन हर किसी को अपनी इज्जत प्यारी होती है, तो इसका ख्याल रखना चाहिए। और ये भी सोचना चाहिए कि इंसान बड़ा पन ना दिखाए अपने अंदर, हमेशा आजजी इनकसारी। मैं आपकी इस ऑन न्यूज की टीम के जरिए अपने नाजरीन को ये पैगाम देना चाहता हूँ कि मौला अली ने अपने अंदर बड़ा पन नहीं दिखाया था, बल्कि वक्त के हाकिम होने के बावजूद आप काजी की अदालत में जा रहे हैं और अपना फैसला लेके जा रहे हैं। ये भी तो कह सकते थे कि मैं वक्त का हाकिम हूँ, लहरा मैं फैसला क्यों लेके जाऊंगा, लेकिन इसके बावजूद आप जाते हैं। जब फैसला होता है तो काजी साहब ने पूछा क्या माजरा है, आपने फरमाया मेरी जिरा यहूदी के पास है, लिहाजा इससे मुझे वापस लेके दीजिए। तो काजी साहब ने कहा कि आपके पास कोई गवाह है? तो मौला अली आपने फरमाया कि मेरा बेटा हसन इस पे गवाह है, ये जिरा मेरी है। तो काजी साहब ने कहा कि आप जानते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत के अंदर बेटे की गवाही बाप के हक में कबूल नहीं की जाती, लिहाजा कोई और गवाह है तो लाएं, नहीं तो फिर ये जिरा यहूदी के हवाले की जाएगी। आपके पास और तो कोई गवाह ना था, खैर वो जिरा जो यहूदी के हवाले की जाती है। जब यहूदी के हवाले की तो किबला शाह जी आपके जो जद्दे अमजद, उन्होंने वो कहा कि आमीन, मुझे ये फैसला कबूल है, और वो फैसला कबूल कर लेते हैं। यहूदी इतना मुतासिर हुआ, उसने कहा कि मौला अली और वक्त के हाकिम होने के बावजूद ये जिरा भी इनकी थी, फैसला भी काजी की अदालत में लेके आए, और फिर जब ये काजी ने फैसला भी मेरे हक में किया तो अब अली पाक ने फिर भी ये फैसला कबूल कर लिया। इतना मुतासर हुआ, उसने कहा अली पाक ये जिरा भी आपकी है, बाकी बातें बाद में होंगी, पहले मुझे कलमा पढ़ा के मुसलमान बना। सुभानअल्लाह माशाल्लाह, ये बड़ी बात है। जो मौला कायनात का मैंने एक वाकया सुना कि जो किसी ने वो जंग में या किसी के लिए भी वो करते थे ना, तो वो अपनी सिर्फ अल्लाह की रजा के लिए जंग भी लड़ते थे और अल्लाह उसकी रजा के लिए, लेकिन उनकी अपनी जात के लिए अगर कोई मामला होता तो वो एक मामला था कि पता नहीं वो पहलवान वाला। हाँ जी बिल्कुल, वो तूका तो उसने जब देखा तो नबी अपना मौला कायनात ने फरमाया, आपने कुछ नहीं कहा, आपने कहा ये मेरी जात के लिए आ गया है, लेकिन मैं अब आपको कुछ नहीं कह सकता, मैं तुझे मार भी रहा था तो अल्लाह की रजा के लिए था। अल्लाह करीम हमें मौलाए कायनात के जितने फजाइल हैं वो सुनने और सुनाने की तौफीक अता फरमाए। मौलाए कायनात के सदके हमारी तमाम परेशानियां दूर फरमाए। नाज़रीन में अपने जितने आए मेहमान हैं, हज़रत अल्लामा इरशाद अहमद मुस्तफ़ाई साहब, अल्लामा अब्दुल कुद्दूस साहब नौशहरा बिरका से तशरीफ़ लाए, अल्लामा मोहम्मद आसिम रज़ा सुल्तानी साहब, आपका भी मशकूर हूँ कि आप तशरीफ़ लाए। नाज़रीन प्रोग्राम में एक वक्फे का टाइम हुआ है, देखते रहिए ऑन न्यूज़।